दोस्तों ये आदमी कश्ती पे खड़ा होता है, तभी नदी में इसे कलश आते दिखता है और ये फटाक से छलांग लगाकर कलश को पकड़ लेता है। फिर कलश को खोलता है तो कलश के अंदर करोड़ों रुपए के हीरे रहते हैं और ये आदमी हीरे से भरे कलश को लेकर जाने लगता है। तभी मौलवी कहता है, बेटा क्या मिला जो इतना खुश लग रहे हो? तो ये आदमी बोलता है, चाचा बात ही कुछ ऐसी है, ये देखो नदी से मुझे हीरे मिले हैं। फिर यह हीरे को देखकर मन में ही बोलता है, ये तो करोड़ों के हीरे हैं। ऐसा करता हूँ, पतली गली से निकल लेता हूँ और यहाँ से जाने लगता है। तब ये आदमी कहता है, अरे चाचा मेरे हीरे तो देते जाओ। तो ये मौलवी बोलता है, तुम्हारे पास कोई सबूत है ये हीरे तुम्हारे हैं? तो ये आदमी कहता है, नहीं। फिर ये मौलवी हीरे को लेकर चला जाता है। फिर कुछ देर बाद यह आदमी पुलिस के सामने बैठकर रोने लगता है। तो यह पुलिस वाला कहता है, भाई रोने से कुछ नहीं होगा, हमें उस मौलवी के पास लेकर चलो। फिर यह आदमी पुलिस वालों को मौलवी के पास लेकर आ जाता है और इस लड़के से हीरे से भरे कलश को छीनकर पुलिस वालों को देता है। लेकिन अब पुलिस वालों ने जो किया उससे पहले खाटू श्याम जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर यह पुलिस वाला कहता है, शुक्रिया, अब ये हीरे जाएंगे सरकार के खजाने में।